कहने से ज्यादा कठिन सुनना होता है, सुनने से ज्यादा कठिन सहना होता है, लेकिन सबसे ज्यादा कठिन होता है सब कुछ भुला करके सामान्य रहना। और जो इस कला को जान लेता है वो दुनिया का सबसे शक्तिशाली व्यक्ति है। इसलिए आज से 5 साल पहले किसने मुझसे क्या बोला, कब बोला, ये भुला दीजिए और आगे बढ़िए मेरे विचार से।